प्रस्तुत है एक अद्भुत शांतिपूर्ण जीवन शैली। प्रस्तुत है एम्बियंस प्राइम बाय एम्बियंस इंफ्रा। हमारे लोकप्रिय प्रोजेक्ट को हम एक कदम आगे ले जा रहे हैं। स्वागत है एम्बियंस प्राइम में, जो आपके लिए लेकर आता है लिमिटेड एडिशन विलास। आलीशान एंट्रेंस गेट से लेकर हरियाली से सुशोभित लंबे चौड़े रास्तों तक, एम्बियंस प्राइम आपके लिए सुखद वातावरण का निर्माण करता है। इस प्रोजेक्ट में स्थित विलास मानो लग्जरी का मूर्त स्वरूप दिखने के लिए ही बने हैं। चाहे पूजा रूम हो या लिविंग, यहाँ हर कमरा आपको आलीशान लाइफस्टाइल का एक अनुभव देगा। विस्तीर्ण विंडोज इन विलास के प्रशस्त रूम्स को ताजगीपूर्ण हवा और नैसर्गिक रोशनी से भर देती है। इन घरों के हर हिस्से में आपको कला और संपन्नता का उत्कृष्ट समन्वय बखूबी नजर आएगा। ऊपरी फ्लोर्स पर आपके मनोरंजन के लिए टेलीविजन रूम और आपके मन शांति के लिए शानदार बेडरूम्स मौजूद हैं। विला की बालकनी से दिखता हुआ सुंदर नजारा और हर सुबह की सुनहरी शुरुआत आप सिर्फ इन्हीं विलास में पाएंगे। एम्बियंस प्राइम क्लब हाउस यहाँ की शाही लाइफस्टाइल को ध्यान में रखते हुए डिजाइन किया हुआ है। इसीलिए इसके चारों ओर आप असाधारण खूबसूरती का अनुभव कर सकते हैं। नैन रम्य हरियाली और सुंदर पौधों से सुशोभित परिसर आपके जीवन में प्रसन्नता से भरे पल लाएंगे। बच्चों की खेलकूद के लिए यहाँ किड्स प्ले एरिया खास तौर से बनवाया गया है। कमल दल के पास स्थित मंदिर आपको भक्तिपूर्ण शांति की अनुभूति देगा। शाम के होते ही आकर्षक लाइटिंग की वजह से एम्बियंस क्लब हाउस का रूप और मनोहर हो जाता है। क्लब हाउस में स्थित बैडमिंटन कोर्ट, भव्य जिम्नेशियम, पूल टेबल और टेबल टेनिस जैसे अमेनिटीज आपकी शाम में मनोरंजकता से भर देती है। आपके सेलिब्रेशंस को चार चांद लगाने के लिए यहाँ शानदार बैंक्वेट हॉल भी है। आलीशान स्विमिंग पूल से सुसज्ज क्लब हाउस बेशक आपकी जीवन शैली का हसीन हिस्सा बन जाएगा। आइए भव्यता और संपन्नता के मिलाप से बनी इस असाधारण जीवन शैली का हिस्सा बनिए। आइए एक एक्सक्लूसिव जिंदगी चुनिए।